إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں اللہ یہ فرما رہا ہے کہ وہی شخص کامیاب ہوا جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت کے اندر داخل کر دیا گیا اصل کامیابی یہ آج لوگ نہ جانے کہاں کہاں کیسی کیسی کامیابیاں تلاش کر رہے ہیں اللہ یہ فرما رہا ہے کہ اصل کامیابی یہ ہے کہ جو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے اس لیے کہ جہنم اس سے بری جگہ اور کوئی نہیں ہو سکتی ہے بہت ساری بری جگہیں لوگوں نے دیکھی ہوں گی لیکن جہنم سے زیادہ بری کوئی اور جگہ نہیں ہے جب اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بہت بری جگہ ہے تو بتائیے اس سے بری جگہ اور کیا ہو سکتی ہے تو اصل کامیابی یہ ہے کہ آدمی جہنم سے بچا لیا جائے اس جہنم کے سات گیٹس ہیں سات دروازے ہیں لہا سب آتو ابواب سات دروازے گیٹ ہیں اس سے جہنمیوں کو جہنم کے اندر لے جایا جائے گا اور جنت اس کے آٹھ دروازے ہیں حضرت سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الجنة ثمانية ابواب فيها باب يسمى الريان لا يدخله الا الصائمون سہل بن سعد الساعدی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت کے اندر آٹھ دروازے ہیں یہ ایک دروازہ جہنم سے زیادہ کیوں بنائے گئے کچھ خاص لوگوں کے لیے کچھ اسپیشل لوگوں کے لیے
एक दरवाजा बढ़ा दिया गया जन्नत के अंदर, उस दरवाजे का नाम रैयान है। ला यदखुलुहु, ला नफी के बाद इल्ला से इस्तिस्ना किया गया है जो हसर का फायदा देता है। ला यदखुलुहु इल्ला सायमून, उस दरवाजे से उस गेट से सिर्फ और सिर्फ रोजेदार ही दाखिल होंगे। रोजे का महीना आ रहा है, बहुत जल्द हमारे सरों पर साया फगन होने वाला है, लिहाजा आज ही से उसकी तैयारी करो, जहन बनाओ, अपने आप की तैयारी, अपने घर वालों की तैयारी, बीवी बच्चों की तैयारी आज ही से शुरू कर दो। और यही वजह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों को, अपने असहाब को रमजान की आमद की बशारत दिया करते थे, युबश्शिरु असहाबहु, ऐ लोगों, ऐ साथियों, ऐ मेरे सहाबा, कद जा रमजान, रमजान आ चुका है, शहर मुबारक, बहुत ही बाबरकत महीना है, जालल्लाहु सियामहु फरीदा, अल्लाह ने इस महीने के रोजे फर्ज करार दिए हैं, हर एक को रखना ही रखना है सिवाय अहले आजार के, जिन्हें कोई शरई उज्र लाहिक थे। जालल्लाहु सियामहु फरीदा, अल्लाह ने इस महीने के रोजे फर्ज किए हैं, तुफ्तहु फीही अबवाबुल जन्नत, इस महीने के अंदर जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। देख रहे हैं, रोजेदार को इसी रैयान दरवाजे से जन्नत के अंदर दाखिल किया जाएगा। वतुग़लक़ु फ़ीही अबवाबुन नार, और इस महीने में जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, शयातीन को जकड़ दिया जाता है। फ़ीही लैलतुन खैरुम मिन अल्फ शहर, इस महीने में एक ऐसी रात है जो हजार महीनों की इबादत से बेहतर है। और आगे का जुमला बहुत ही संजीदगी से सुनिए, मन हूरी मा खैरहा फकद हूरी, इस माहे मुबारक से, इसकी खैर और भलाई से, इसकी सआदत से जो शख्स महरूम रह गया, सबसे बड़ा बदनसीब, सबसे बड़ा बदकिस्मत वही शख्स है जो रमजान पा करके अपनी किस्मत को बदलवा नहीं सका, जो रमजान पा करके अपने गुनाहों की माफी ना करा सका, अपनी तकदीर को ना बदलवा सका। रमजान में तकदीरें बदल जाती हैं, पता नहीं आपको, वो हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर चढ़े, पहले जीने पर आपने कदम रखा तो आपने आमीन कहा, दूसरे जीने पर कदम रखा फिर आपने आमीन कहा, फिर तीसरे जीने पर, तीसरी सीढ़ी पर आपने कदम रखा फिर आमीन कहा। लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने हस्बे आदत और मामूल के मुताबिक आपने आज ऐसा आमीन क्यों कहा, उसके खिलाफ क्यों किया है आपने, आप हमेशा चढ़ जाते थे आमीन नहीं बोलते थे, आज आप आमीन बोल दिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जी, हजरत जिब्रील आए, वो तीन लोगों के बारे में बयान फरमाया, उसमें से एक वो शख्स जिसने मनाता रखा रमजान, जिसने रमजान का महीना पाया और अपने आप की मगफरत ना करा सका, बख्शिश ना करा सका, तो उस शख्स से बड़ा बदनसीब कोई नहीं। तो आप आमीन कहिए, तो मैंने कहा आमीन, बताइए जिब्रील ऐसे शख्स के बारे में जो रमजान का महीना पा करके अपने गुनाहों की बख्शिश और माफी न करा सका, अपनी तकदीर को बदलवा न सका। तकदीर जानते हैं, तीन मरतबा लिखी जाती है, एक तो रोजे अजल में लौहे महफूज में लिख दी गई है जिसको तकदीर अजली कहते हैं, और एक तकदीर बंदा मां के पेट में होता है वहां पर तकदीर लिखी जाती है, कितना जिएगा, कितने साल रहेगा, क्या कमाएगा, अच्छा रहेगा, बुरा रहेगा, वो सारी चीजें मां के पेट में लिख दी जाती हैं, जिसे तकदीर उम्री कहते हैं। और मुसलमानों, तीसरी तकदीर जो आपके हाथों में है, आप उसको अच्छी और बुरी बना सकते हैं, वो तकदीर हौली, साल में एक मर्तबा शबे कद्र के अंदर
अल्लाह तकदीरों को बदलता है, चेंज करता है। पूरे साल का लेखा जोखा हिसाब किताब उसके सामने पेश होता है। अल्लाह देखता है बंदा नमाजी था, बंदा रोजेदार था, बंदा बहुत सबका खैरात करता था, बंदा बहुत परहेजगार था, सिला रहमी करता था, रिश्तेदारों के हुकूक अदा करता था, किसी का हक नहीं मारता था। ये इसकी उम्र को बढ़ा दिया जाए, इसको दौलत दे दिया जाए, इसको फला फला नेमतें दे दी जाए, और बंदा एक बंदे को देखता है बहुत बदमाश, हुकूक की पामाली कर रहा है, लोगों के हुकूक कसब कर रहा है, नमाज नहीं पढ़ रहा, रोजा नहीं रख रहा है, और अपनी मनमाई और मनचाही जिंदगी गुजार रहा है। इसकी तकदीर को कि अंदर फला फला चीजें, मुसीबतें लिख दी जाए, परेशानियां लिख दी जाए, इसकी अरसे हयात को तंग कर दिया जाए, शबे कद्र में तकदीर बदल जाती है। लिहाजा ये महीना वो महीना है जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अस्हाब को बशारत दिया करते थे, मन हुरिम खैरहा फकद हुरिम, जो इस महीने को पा करके अपनी जिंदगी और अपने जीने के अंदाज को बदल ना सके, अपनी मफरत ना करा सके, तो उससे बड़ा बदनसीब कोई शख्स नहीं। ये वो पूरी हदीस है जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान की आमद के मौके से अपने अस्हाब को बशारत दिया करते थे कि जहन्नम से बच जाओ, ये महीना जहन्नम से अपनी गर्दनों को आजाद कराने का महीना है। ये पूरी की पूरी जहन्नम, इसका जो मरकजी अजाब है वो आग का अजाब है। वैसे इस पूरे जहन्नम में सांप होंगे, बिच्छू होंगे, तरह तरह के खाने, तरह तरह के पानी होंगे, गसाक होगा, हमीम होगा, गसलीन होगा, लेकिन जो सबसे मेन अजाब होगा, मरकजी अजाब, वो आग का अजाब होगा। और आपको मालूम है कि सबसे खौफनाक आग का अजाब होता है। आदमी मामूली सी गर्मी बर्दाश्त नहीं कर पाता है, अगर उसे एक ऐसी आग में दाखिल कर दिया जाए जिसकी सिफत कुबरा हो, तो बताइए आदमी का क्या हाल होगा। अल्लाह ये फरमा रहा है कि हमारे पास जो आग है ये दुनिया की आग नहीं है, बल्कि ये नारे कुबरा है, अल्लज़ी यसलन नारल कुबरा, ये बहुत बड़ी आग है, दुनिया की आग मत समझो इसको, इसकी सिफत कुबरा ला करके नार की। ये बताया कि बहुत बड़ी और बहुत तेज आग है, और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इसकी वजाहत मौजूद है कि दुनिया की आग से 69 गुना 69 गुना बड़ी और तेज है। 1000 साल तक इस आग को धोखा गया, जलाया गया तो फिर वो सफेद हो गई, फिर 1000 साल तक उसको धोखा गया, फिर वो लाल हो गई, फिर 1000 साल तक उसे धोखा गया, फिर काली हो गई, पूरी की पूरी जहन्नम काली है, चारों तरफ फैली हुई तारीकी और अंधेरा है, जहां हाथ को हाथ सुझाई न दे। एक तो काली है, उसकी शक्ल खराब है, दूसरे इतनी भयानक, इतनी खौफनाक है। और अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया कि दुनिया में तुम बड़ी से बड़ी आग देख सकते हो, हमारे पास जो आग है इस आग से उठने वाली निकलने वाली एक चिंगारी महल के बराबर है। देखना चाहते हो, अल्लाह ने फरमाया तो उसका एक मंजर देख लो, इन्हा तरमी बिशरर इनकल फसल, हमारे पास जो आग है इससे निकलने वाली एक चिंगारी महल के बराबर, कसर के बराबर है। बहुत सारे महल्लात बड़े बड़े आपने देखे होंगे, बताइए कि जब आग से निकलने वाली एक चिंगारी महल के बराबर होगी तो फिर उस आग का आलम क्या होगा, उसके शोलों की हालत क्या होगी। आज़नल्लाहु मिन्ना, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको उस जहन्नम की आग से बचाए, जहन्नम से बचाए, बहुत बुरी जगह है, बहुत खौफनाक जगह है। और यही वजह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के खानदान के एक एक लोगों का नाम लेकर के, नाम लेकर के, ऐ मुर्रा बिन काब के लोगों, ऐ काब बिन लोई के औलाद, ऐ बनु अब्दे शम्स, ऐ बनु अब्दे मनाफ, ऐ बनु हाशिम, ऐ बनु अब्दुल मुत्तलिब के लोगों, अंकिदु अनफुसकुम मिन नार, इस जहन्नम से, जहन्नम की आग से अपने आप को बचा लो, अपनी औलादों को बचा लो। बाकायदा एक एक नाम लेकर के खानदान का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम से बचने की ताकीद फरमाई। यहां तक के कहा मेरी बच्ची फातिमा,
दुनिया में मुझसे कुछ मांगना चाहती हो मांग लो, शायद मैं दुनिया में तुम्हें कुछ दे दूं। लेकिन या फातिमा तो अनकिदी नफ्सके मिन नार, जहन्नम से अपने आप को बचा लो मेरी बच्ची। मैं तुम्हें कयामत के दिन अल्लाह के अजाब से नहीं बचा सकता। ये रसूलुल्लाह का आलम है अपनी बेटी को मुखातब करके। मुसलमानों, खुद तो नमाज पढ़ लेते हो, खुद पढ़ना आसान है, बीवी बच्चों को पढ़ाना पढ़वाना, नबी तालीम दे रहे अपनी बच्ची को। अल्लाह ये फरमा रहा है, पास देहातियों का तस्करा करते हुए फरमा रहा है, قالت العرب آمنا, वो अरबी लोग कहते हैं हम ईमान लाए। अल्लाह ने फरमाया खामोश, ईमान लाने का दावा कर रहे हो। वलाकिन कूलु अस्लमना, कहो सिर्फ मुसलमान हो बस, ईमान तुम्हारे दिलों के अंदर इतना हल्का हुआ है। आज मुसलमान मुस्लिम घराने में पैदा हो गए, सोच रहे जन्नत मिल जाएगी, जहन्नम से बच जाएंगे, फ्री में जन्नत ऐसी मिल जाएगी। ईमान का दावा ठोक रखा है और अमल ऐसा है अल्लाह पर। अल्लाह ने बाकायदा उन अरबियों को जो ईमान वाले थे, लेकिन कहा कि नहीं अभी ईमान तुम्हारे दिलों के अंदर दाखिल नहीं हुआ है, कूलू असलम ना, कहो सब मुसलमान है बस। तो जन्नत में 8 गेट हैं, जहन्नम के 7 गेट्स हैं, जहन्नमियों को इस गेट्स के अंदर से दाखिल किया जाएगा। एक मर्तबा जन्नत और जहन्नम दोनों का आपस में तकरार हो, बहस हुआ, दोनों लड़ पड़े। जन्नत ने कहा ए जहन्नम, मेरे अंदर मिस्कीन लोग, कमजोर लोग, मजलूम लोग मेरे अंदर आएंगे। तो जहन्नम ने कहा जन्नत तुझे मालूम नहीं, मेरे अंदर जालिमीन आएंगे, मुस्तकबिरीन आएंगे, मेरे अंदर सूदखोर आएंगे, मेरे अंदर हरामखोर आएंगे, लोगों का हुकूक असर करने वाले आएंगे, बहन बेटियों का हक अदा न करने वाले मेरे अंदर आएंगे। दोनों आपस में लड़ रहे हैं, अल्लाह ने फरमाया ए जहन्नम ठीक है, तू मेरा अजाब है, मैं तेरे जरिए से जिसको चाहूंगा अपने गुनहगार बंदों को अजाब दूंगा, इंतकाम लूंगा तेरे जरिए से, और ए जन्नत तू मेरी रहमत है, मैं तेरे जरिए से जिसको चाहूंगा तेरे ऊपर अपनी रहमत करूंगा। ऐ अल्लाह, हम तुझसे दुआ करते हैं कि तू अपनी उसी रहमत की बारिश है हम पर बरसा, और अपनी उसी रहमत से हम सबकी गर्दनों को जहन्नम से आजाद किया था फरमा। और ए जन्नत और ए जहन्नम सुनो, मैं तुम दोनों को भरूंगा, ये मेरा वादा है, मैं वादा करता हूं तुमसे। और उसके बाद जब तमाम जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, तमाम जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, तो ना तो जन्नत भरेगी ना तो जहन्नम भरेगी। अल्लाह फरमाएगा जहन्नम मैंने तुझे भरने का वादा किया था, बताओ क्या भर गई? यौमा नकूलु लजहन्नम हल इम्तलअत वतकूलु हल मिन मज़ीद, अजीब, भर गई क्या, इतने डाल दिए हमने जहन्नम में, कितने डाल दिए मालूम है, कितने डाल दिए जहन्नम में? मुसलमानों, 1,999 जहन्नम की खुराक है और 1 जन्नत की खुराक है। मुसलमानों, अपने ईमान का, अपने अकाइद का, अपने अमाल का, अपने अखलाक का जायजा लो कि 999 में हमारा शुमार होगा या 1 में हमारा शुमार हो रहा है। जायजा लेने की जरूरत है, गौर करने की जरूरत है। हदीस रसूल कह रही है 1,999 जहन्नम की खुराक, इतने डाल दिए। इसका मतलब दुनिया में बुरे लोगों की तादाद बहुत ज्यादा है और अच्छे लोगों की तादाद बहुत कम है, आटे में नमक के बराबर है। इतने डाल दिए, हलिम तलत भर गए क्या? तमाम जिंदो इंस में से 1,999 वो कहेगी वतकूल हल मिन मज़ीद, और भी है क्या? तो अल्लाह तबारक व तआला देखेगा कि अभी भरी नहीं है तो जहन्नम के ऊपर अपना कदम मुबारक रख देगा। बुखारी की रिवायत, हत्ता यदा रब्ब
رَبُّ الْعِزَّةِ قَدَمُهُ فَتَقُولْ قَدْ قَدْ وَعِزَّتِ, اس کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہاتھ بھی ہے پیر بھی ہے. کیسا ہے؟ کیفیت مجہول ہے. اللہ اپنا پیر جہنم کے اوپر رکھے گا, وہ کہے گی, جہنم بولے گی, تیری عزت کی قسم, تیرے جلال کی قسم, بس بس میں بھر گئی. اور جب جنت نہیں بھرے گی تو یہاں ایک نئی مخلوق پیدا کرے گا. تو جہنم کے لیے نئی مخلوق کیوں نہیں پیدا کرے گا؟ یہاں بھی نئی مخلوق پیدا کر کے جہنم کو بھر دینا چاہیے. اللہ رحیم ہے, بلا وجہ کسی کو پیدا کر کے اسے جہنم کا عذاب نہیں دینا چاہتا. ہاں یہ اس کا فضل ہے کہ کسی کو پیدا کر کے بغیر کسی نیکی کے اس کو جنت میں ڈال دے. بہت صحابہ کرام ابھی ایمان لائے, جنگ میں شہید ہو گئے, فوراً جنت میں داخل ہو گئے, کوئی نیکی نہیں کی. یہ اس کا فضل ہے. اللہ رحیم بھی ہے, اللہ عدل بھی کرتا ہے اور فضل بھی کرتا ہے. واللہ ذو فضل علی العالمین, اللہ فضل والا ہے. اب یہ جہنمی, ان کے جہنم میں جانے کا فیصلہ ہو گیا. اذا القوا منها مكانا ضيقا, اللہ حکم دے گا ان کو ہتھکڑیاں لگا کر کے, بیڑیاں پہنا کر کے گھسیٹتے ہوئے کو جہنم میں لے جا کر کے مکان ضیق میں انہیں ڈال دو. مکانا ضیقا, مکان ضیق, بہت انتہائی تنگ مکان میں ڈال دو. اور تنگ مکان ایسا کہ آدمی سائیڈ نہ چینج کر سکے, بدن کو گھما نہ سکے, اسی مکان میں ڈال دو. اور پھر اس کے بعد اس کو کپڑا پہنایا جائے گا جہنم کا. یہاں دنیا کی جیلوں میں آدمی جاتا ہے, کوئی مجرم کوئی کرمنل جاتا ہے تو دنیا کے جیلوں کا وصول ہوتا ہے, وہاں پر لباس پہنایا جاتا ہے جو قیدیوں کا لباس ہوتا ہے. آدمی اپنا عام لباس نہیں پہن سکتا. اللہ فرماتا ہے ہمارے یہاں ان جہنم میں جو جہنمیوں کا جو لباس ہوگا, دنیا کا کوئی ٹیلر اور دنیا کا کوئی درزی اس طریقے کا لباس نہیں سن سکتا ہے. فالذین کفروا قطعت لهم ثياب من نار, تصور کرو, سوچو, دنیا کا کوئی ٹیلر اس طریقے کا کپڑا نہیں سن سکتا ہے. فالذین کفروا قطعت لهم ثياب من نار, آگ سے کپڑے کاٹ دیے جائیں گے. آگ سے کپڑے, کسی ٹیلر سے بولو آپ کا ایک کپڑا بنانا, کہے گا بیوقوف, آگ کا بھی کہیں کوئی کپڑا ہوتا ہے. اللہ فرما رہا آگ کا کپڑا پہنایا جائے گا. ہمارے جو یہاں جو فرشتے ہیں جہنم کے, وہ بڑے ہی ماہر ہیں, بڑے ہی عجیب و غریب ہیں, ان کی پیشیاں بڑی عجیب و غریب ہیں. نہ جانے کیسے وہ جہنم کی آگ سے کپڑے کی کٹنگ کرتے ہیں. کتیا جانتے ہیں, ٹیلر ٹیبل کے اوپر جو کپڑا رکھ کر کے اس کی جو کٹنگ کرتا ہے اس کو تختی بولتے ہیں, کٹنگ. اسی سے قطعت لهم ثياب من نار, نہ جانے کیسے جہنم کے فرشتے ہیں کہ آگ سے کپڑا کاٹ کر کے اس کو پہنا دیں گے. کپڑا پہنا دیا گیا جہنم کا, برف کی سلی دیکھا ہے؟ میرے خیال سے کہ برف کی جس طرح سلیاں ہوتی ہیں ایسے ہی جہنم کی آگ کی سلیوں کی کٹنگ ہوگی, اس کے بعد اس کو پہنایا جائے گا مجرموں کو. اب یہاں بسترا بھی دیا جائے گا, دنیا کی جیلوں میں پھٹا پرانا بسترا بچھونا ہو, کمبل وغیرہ دے دیا جاتا ہے سڑا ہوا بدبودار. اللہ فرما رہا ہے جہنم کا بسترا, لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش. قرآن پڑھو تو سمجھ میں آئے گا جنت اور جہنم کسے کہتے ہیں, دنیا کی حقیقت کیا ہے, ہماری زندگی کی حقیقت کیا ہے. قرآن پڑھو گے تو سمجھو گے. اللہ فرمائے گا لہم من جہنم مہاد, جہنم کی آگ کا بسترا, آگ کا بسترا. مہاد والارض مہادا, پوری زمین بچھونا ہے, بستر ہے, ان کا بسترا آگ کا بنا دو. ومن فوقہم غواش, اوڑھنے کے لیے کمبل چادر, ان کو آگ کا کمبل دے دو, آگ کا جو ہے آگ کی چادر دے دو ان کو. لہم من فوقہم ظلل من النار ومن تحتہم ظلل, چھت بھی آگ کی, فرش بھی آگ کی, چاروں طرف سے آگ ہی آگ نظر آئے گی, کپڑا بھی آگ کا, بستر بھی, بچھونا بھی آگ کا, کمبل بھی آگ کے, چھت بھی آگ کی, فرش بھی آگ کا, چاروں طرف سے آگ ہی آگ. آدمی تصور تو کرے, غور تو کرے.
दुनिया में किसी आदमी को किसी गाड़ी के अंदर बैठा दिया जाए, उसके सारे डोर्स दरवाजे बंद कर दिए जाएं, बाहर निकल ना सके, ऊपर से पेट्रोल डाल करके आग लगा दिया जाए, तसव्वुर करो चंद मिनट में जल भुन करके खत्म हो जाएगा। अल्लाह ये फरमा रहा है यहां ऐसा आलम नहीं है, मौत नहीं आने वाली है। वयातीहिल मौत मिन कुल्ली मकानिन वमा हुवा बिमय्यित, ऐसा लगेगा जैसे चारों तरफ से मौत आ रही है मगर उसे मौत नहीं आने वाली। ला यमूतु फीहा वला यहया, ये ऐसी जिंदगी होगी जहां आदमी ना मरेगा ना जिंदा रहेगा। ला यमूत, ना आदमी मरता है ना जिंदा रहता है, ये कैसी जिंदगी है अल्लाह। और फिर चीखेंगे, चिल्लाएंगे, खूब रोएंगे। और हदीस में आता है कितना रोएंगे, कितना उनके आंखों से आंसू निकलेंगे कि अगर उन आंसुओं में कश्तियां चलानी पड़े तो कश्तियां चल निकले, इतना आंखों से आंसू निकलेंगे। हाकिम वगैरह की रिवायत में वहुम यस्तरिखून फीहा, खूब चीखेंगे चिल्लाएंगे, रब्बना अखरिजना नअमल सालिहा इन्ना मुकिनून, ऐ हमारे रब तू हमें निकाल दे, परवरदिगार एक मर्तबा निकाल दे, हम अच्छा अमल करके आएंगे, एक मर्तबा तू निकाल करके देख ले, हम नमाजें पढ़ करके आएंगे, रोजा रख करके आएंगे, हम जकात दे करके आएंगे, हम सदका खैरात करके आएंगे, हम किसी के ऊपर जुल्म नहीं करेंगे, एक मर्तबा निकाल करके देख तो सही। अल्लाह फरमा रहा है अब यहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं है, नो ऑप्शन, कोई गुंजाइश नहीं है, ये वो जेल है, यहां से सुरंग उरंग आदमी नहीं बना सकता, कूद फांद करके नहीं निकल सकता यहां से। खूब चीखेंगे चिल्लाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जब कोई जवाब नहीं आएगा तो ये जहन्नमी दारोगे जहन्नम जिसका तस्करा अल्लाह ने कुरान में किया है, उसका नाम मालिक, उस मालिक को बुलाएंगे, पुकारेंगे उसको, वनादौ या मालिक लियक्ति अलैना रब्बुक, ऐ मालिक ऐ दारोगे जहन्नम, तू अपने रब को बोल दे कि हमारी जिंदगी को खत्म कर दे, हमें मौत दे दे, हमें मार दे, वो हम नहीं जीना चाहते हैं, वना दो। और हदीस में आता है 40 साल तक उसको पुकारते रहेंगे मालिक को, दारोगे जहन्नम को, और वो दारोगे जहन्नम चुपचाप ऐसे खड़ा सुनता रहे, चुपचाप सुनता रहे, कोई जवाब नहीं देगा 40 साल तक। और हदीस में आता है जब से अल्लाह ने इस दारोगे जहन्नम को पैदा किया है इसके होठों पर मुस्कुराहट नहीं आई, हंसा नहीं आई, 40 साल तक सुनता रहेगा, जब सुनते सुनते पक जाएगा, डांट करके कहेगा काल इन्नकुम माकिथून, चुप, दुनिया में 60 साल की जिंदगी मिली थी, 80 साल की जिंदगी मिली थी दुनिया में तुम्हें, अल्लाह ने दौलत से नवाजा था, सारी आसाइशें तुमने तुमको मिली थी, अपनी मनमानी की थी दुनिया में तुमने, इन्नकुम माकिथून, चुप, जबान बंद कर लो, लगाम दो अपनी जबान को, मुझको मत बोला, डांट करके कहे काल इन्नकुम माकिथून, उधर से भी मायूस हो जाएंगे, दरखास्त रद्द कर दी जाएगी, चीखेंगे चिल्लाएंगे, प्यास लग जाएगी, चीखते चिल्लाते जन्नतियों को देखेंगे कि वो ठंडा पानी पी रहे, लजीज पानी पी रहे, शराब पी रहे, शहद पी रहे, आबे कौसर पी रहे, सारी चीजें पी रहे, जन्नत के मेवे खा रहे हैं, देखेंगे उनकी प्यास में और शिद्दत आएगी। कोई आदमी प्यासा हो और उसे ठंडा पानी दिख जाए तो उसकी प्यास में शिद्दत और बढ़ोतरी तेजी आ जाती है, और देखने के बाद अगर वो पानी न मिले तो और तकलीफ होती है, और अगर पानी न मिले उसकी जगह पर इंतहाई खोलता हुआ अब गर्म पानी मिले, फिर बताइए उसकी परेशानी में कितना इजाफा होगा, उसकी तकलीफ में कितना इजाफा होगा। चीखेंगे कई साल तक पानी पानी चिल्लाते रहेंगे, अल्लाह फरमाएगा इनको पानी दे दो, एक तो जहन्नम में पानी नहीं है और दूसरे पानी है तो ऐसा खौलता हुआ गर्म पानी है कि उसको पानी नहीं कहा जा सकता, जहां भी कुरान में मां का तस्करा है वहां उसकी सिफत हमीम लाई गई है, सुकुमान हमीमा, खौलता हुआ पानी इनको पिलाओ। फकुत्या अब आहूं, जैसे ही वो पिएंगे
उनकी अतड़ियां उधड़ियां कट कट करके बाहर, पेट को चीरते फाड़ते बाहर आ जाएंगे। फकुद्या, देख लो, कट कट करके बाहर आ जाएंगे। ये जहन्नमियों की एक झलक है सरसरी, चीखेंगे चिल्लाएंगे। और जन्नत और जहन्नम दोनों को कयामत के दिन ही ला करके मैदान महशर में खड़ा कर दिया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, युता बि जहन्नम यौम अल कियामती लहा 70 अल्फ ज़माम मा कुल ज़माम 70 अल्फ मलक यजुरूनहा। अल्लाह फरमाएगा जहन्नम को खींच करके मैदान हश्र के अंदर लेकर के आ जाए, 70,000 फरिश्ते एक लगाम को, उस जहन्नम की 70,000 लगामें होंगी और एक लगाम को 70,000 फरिश्ते को खींच रहे होंगे। अंदाजा कीजिए कितने लाख फरिश्ते होंगे। एक फरिश्ते का आलम यह है कि अगर जमीन पर अपना पर मार दे पूरी जमीन तहोबाला हो जाए, जमीन के ऊपर चीख मार दे पूरी दुनिया के अंदर कायनात के अंदर बसने वाले सब के सब उसकी चीख से मर जाएं। ये एक फरिश्ते का आलम है, 70,000 फरिश्ते एक लगाम को खींच रहे होंगे और 70,000 लगामें। और जैसे ही जहन्नम मैदान हश्र के अंदर आकर के खड़ी होगी, मारे गुस्से से तिल मिला रखी होगी, भड़क रही होगी, वो जैसे फकाकी होते केतली के अंदर जब पानी बहुत ज्यादा हद से ज्यादा गर्म हो जाता है, खोलने लगता है तो उससे हल्के हल्के बारीक बारीक फुहारे निकलते हैं पानी के, उसको फुकाकी बोलते हैं। ऐसे ही जब आदमी बहुत ज्यादा गुस्से में होता है, गुस्से में बात करता है तो उसके मुंह से झाग निकलती है, उसको फुकाकी बोलते हैं। मारे गुस्से से जहन्नम के मुंह से झाग निकलेगी, तकादु तमय्यज़ु मिनल ग़ैज़, झड़प रही होगी। और जिस तरह जन्नत के अंदर 70,000 लोग बगैर हिसाब किताब के दाखिल होंगे, ऐसे जहन्नम से गर्दन निकलेगी और ऐसे लोगों को उठा उठा करके उनका कोई हिसाब नहीं होगा, कोई सवाल कोई जवाब नहीं होगा। 3 किस्म के लोगों को उठा करके उसी मैदान महशर में पकड़ करके उनकी गर्दनों को सीधा जहन्नम में डाल देंगे, कोई हिसाब कोई किताब नहीं। ये लोग हिसाब किताब के लायक नहीं, इतना टाइम रहा है कि इनको हिसाब किताब लिया जाए, इनके अमाल ऐसे हैं, इनके कारनामे ऐसे हैं कि उनको यहीं से उठा करके सीधा जहन्नम में डाल दिया जाए। लिकुल जब्बारिन अनीद, हर जालिम हर सरकश इंसान को उठा करके जहन्नम में डाल दो। वो गर्दन यखरुजु उनुकुम मिनन नार, सही हदीस, यौमुल कियामत जहन्नम से गर्दन निकलेगी, उसकी एक आंख होगी, उसकी दो आंखें होंगी, दो कान होंगे, एक जबान होगी उसकी। हर जालिम और सरकश इंसान को उठाएगी, जालिम जुल्म। आज समाज के अंदर देखो चारों तरफ जुल्म का दौर दौरा है, जो जिसके ऊपर चाहता है जैसे चाहता जुल्म करता है। बाप बेटे के ऊपर जुल्म कर रहा है, बेटा बाप के ऊपर जुल्म कर रहा है, भाई बहनों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं, बहनें अपनी भाइयों के साथ जुल्म कर रही हैं, एक दूसरे के हुकूक का कोई किसी को ख्याल ही नहीं है। यह जुल्म है, दादा मर गए, फूफियों के साथ नाइंसाफी हो रही है, आज तक चली आ रही है। बाप मर गए, मरे हुए 10 साल 20 साल 50 साल हो गए, अभी उनकी जायदाद का बंटवारा है, जुल्म है ये। जहन्नम से गर्दन निकलेगी और उठा करके बगैर हिसाब किताब को जहन्नम में डाल देगी। लिकुल जब्बारिन अनीद वलिकुल मन दअ मअ अल्लाह इलाहन आखर, और दूसरे जो अल्लाह के साथ किसी और को शरीक करेगा उसको उठा करके उनका कोई हिसाब किताब नहीं होगा। और तीसरे मुसलमानों वबिल मुसव्विरीन, ये तस्वीर खींचने वाले जहां जा रहे हैं, लुक कैमरा ले सेल्फी, जहां जा रहे हैं पिकनिक पे जा रहे हैं, मस्जिद में आ रहे हैं, खाने काबा में जा रहे हैं, हरम में जा रहे हैं, हज और उमरे करने जा रहे हैं, वहां भी सेल्फी ले रहे हैं। अल्लाह फरमाएगा वो जहन्नम से गर्दन निकलेगी। और इन तस्वीर खींचने हर किसी के मोबाइल चेक करके देखिए, 100-200 हजार का अगर तस्वीर ना निकल आए फिर कहिए किसी की जेब खाली नहीं है। इस वईद को लोग मामूली और हल्का समझते हैं। वबिल मुसव्विरीन, तस्वीर खींचने खिंचवाने वालों, बाज़ उलमा ने कहा है कैमरे की मोबाइल की तस्वीरें जो है ठीक है, जायज है, कोई मसला नहीं, पता चलेगा कयामत के दिन क्या जायज है क्या ना जायज है।
وبالمؤمنين تصویر کھینچنے شیئر کر رہے ہیں لیڈیز لڑکیوں کا فوٹو عورتوں کا فوٹو خوب شیئر ہو رہا ہے نہ حرمت کا خیال نہ عزت کا خیال بس آیا ادھر سے ادھر فارورڈ ایک چیز کا حساب اندازہ کیجیے وقت زیادہ ہو رہا ہے ایک آخری حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من سأل اللہ الجنة ثلاث مرات قالت الجنة اللهم ادخله الجنة ومن استجار من النار ثلاث مرات قالت النار اللهم اجره من النار لوگوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے آپ نے فرمایا جو شخص تین مرتبہ جنت کا سوال کرتا ہے کہ اللہم ادخلہ فی الجنہ اے اللہ مجھے جنت میں داخل کرتے اللہم ادخلنی فی الجنہ اللہم انی اسالک الجنہ جس طرح جس الفاظ سے چاہیں آپ دعا کریں جو شخص تین مرتبہ یہ دعا کرتا ہے اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے تو جنت بولتی ہے آلت الجنہ جنت بولتی ہے اللہم ادخلہ الجنہ اے اللہ اسے جنت میں داخل کر دے اور جو شخص تین مرتبہ جہنم سے پناہ طلب کرتا ہے قالت النار تو جہنم بولتی ہے اللہم اجرہ من النار اے اللہ اس کو جہنم سے بچا دے اے اللہ آج اس مبارک دن میں ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں اللہم اعتق رقابنا من النار اے اللہ تو ہم تمام لوگوں کی گردنوں کو جہنم سے آزادی عطا فرما اے اللہ ہم تمام لوگوں کے والدین کی گردنوں کو جہنم سے آزادی عطا فرما اے اللہ ہم تمام لوگوں کی ماؤں کو جو زندہ ہیں وہ بھی جو گزر چکے وہ بھی ان تمام لوگوں کو جہنم سے آزادی عطا فرما اے اللہ ہم خطاکار ہیں گنہگار ہیں سیاہکار ہیں سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں مگر تیری رحمت کا واسطہ تیری رحمت بڑی کشادہ ہے تو ذو فضل والا ہے تو فضل والا ہے اے اللہ تو ہم پر اپنا فضل و کرم فرما اے اللہ ہم تیری عبادت کا دم بھرتے ہیں تیرے سامنے رکوع اور سجدہ کرتے ہیں اے اللہ ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ آج سے ہم تیرے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے ہم تیری نافرمانی سے حتی الامکان بچنے کی کوشش کریں گے اے اللہ ہمارے دل میں ایمان کی جو بھی کمی ہے اے اللہ تو اس کی اصلاح فرما اے اللہ ہمارے دلوں پر جو بھی میل کچیل چہ چکے ہیں اے اللہ تو انہیں برف سے اولوں سے پانیوں سے اللہ تو انہیں دھل دے اے اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلا جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو اقول لکم ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انہ هو الغفور الرحیم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله